अल्लाह ताला ने खाना काबा की हिफाजत के लिए सभी परिंदों को छोड़कर सिर्फ अबाबील को ही क्यों भेजा? तो चलिए बताते हैं। अल्लाह ताला ने खाना काबा की हिफाजत के लिए सभी परिंदों को छोड़कर सिर्फ अबाबील को ही इसलिए भेजा क्योंकि अबाबील 10 महीनों तक बगैर जमीन पर उतरे उड़ सकता है। अबाबील दुनिया का अकेला ऐसा परिंदा है जो उड़ते वक्त हवा में ही सो सकता है। अबाबील हवा में कुछ देर पर हिलाने के बाद उड़ता ही चला जाता है। अबाबील 20 साल तक जिंदा रह सकता है। अबाबील हवा में ही अपनी खुराक खा लेता है। अबाबील 65 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ सकता है और 14,000 किलोमीटर तक बगैर रुके उड़ सकता है। तो इस परिंदे के लिए कमेंट में एक मर्तबा